हेलो साथियों, नमस्कार। मैं नरेंद्र शर्मा एल्टोस एंटरप्राइजेज लिमिटेड से, और आज हम फिर आपके बीच एक नई वीडियो को लेकर के मौजूद हैं। और आज भी हम एक नए प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे। टू मेक हिज फैमिली हेल्दी एंड वेल्दी के अंतर्गत एल्टोस एंटरप्राइजेस लिमिटेड के द्वारा तैयार किया हुआ ये एल्टोस हील कफ सिरप, यानी कि खांसी के लिए एल्टोस ने बहुत ही शानदार सिरप बनाया है, जिसमें बहुत सारी जड़ी बूटियां हैं और किसी भी प्रकार का अल्कोहल नहीं है। तो सबसे पहले तो मैं इसमें जो इंग्रेडिएंट्स पड़े हुए हैं उसके बारे में बताऊंगा। इसमें है यास्ती है, बसाका है, कांतकरी है, सोमलता है, बनफशा है, तुलसी है, शहद है, पिपली है, शुंठी है, गुड़ची है, काली मिर्च है, नवशादर है, सतपुदीना है। और ये शुगर बेस्ड सिरप है। इसका एक और सिरप है जो शुगर फ्री है। बहुत ही शानदार सिरप है। किसी भी प्रकार की खांसी में आप इसको ले सकते हैं, जितने भी प्रकार की खांसियाँ होती हों। सांस की प्रॉब्लम और टीबी की प्रॉब्लम अगर ना हो, और पुरानी खांसी हो, ठीक ना हो रही हो, किसी भी सिरप को पीने के बावजूद भी खांसी की समस्या दूर ना हो रही हो, तो एक बार एल्टोस हील सिरप ज़रूर पिएं। ऐसे ऐसे लोगों की खांसियाँ इस सिरप ने दूर की हैं, जो खांसते खांसते बेचारे परेशान थे, दवाइयाँ लेते लेते परेशान थे, अल्कोहलिक सिरप पीते पीते परेशान थे। लेकिन जब ये सिरप पिया तो 3-4 महीने पुरानी खांसी को एक एक सिरप ने करीबन आधे से ज़्यादा ठीक किया है। और जो व्यक्ति इसको यूज़ कर लेता है और जो डॉक्टर्स इसको देते हैं अपने पेशेंट को, तो वाकई मिरेकल रिज़ल्ट आते हैं। खांसी की समस्या देखा जाए तो बहुत बड़ी है, नहीं देखा जाए तो कुछ भी नहीं है। लोगों की खांसियाँ ठीक नहीं होती हैं, बुखार ना जा रहा हो, इसमें पिपली भी है शामिल। बच्चों को सर्दी खांसी जो निमोनिया वगैरह होती हो, उसमें भी ये सिरप दिया जा सकता है। बहुत ही कारगर चीज़ है और बहुत ही अच्छे परिणाम हैं इसके। तो आज एल्टोस हील कफ सिरप के बारे में हमने बात की, जो एल्टोस एंटरप्राइजेज लिमिटेड के माध्यम से बना करके तैयार किया गया है। और ऐसे हमारे पास 400 से भी अधिक बेहतरीन गुणवत्ता के उत्पाद हैं, जो शरीर को किसी भी तरीके से नुकसान नहीं पहुंचाते हैं और बीमारियों से बचाते हैं। और अगर बीमारी है शरीर में, तो बीमारी को धीरे धीरे ख़त्म करता है। आयुर्वेद है, आयुर्वेद अपनाएं, अधिक से अधिक लोगों में आयुर्वेद के प्रति जागरूकता फैलाएं और इस मिशन का हिस्सा बने। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, जय एल्टोस।